जैसे भाई साहब चोट लगा, पिल्ला चिल्लाने लगा, चिल्लाने की आवाज मैंने कैद की अपने गले में। चिल्लाने की आवाज कुछ इस तरीके से होगी, जैसे चोट लगा चिल्लाना शुरू हुई। जैसे भाई साहब ओकर आवाज सुनत 5-6 कुकुर शायद दौड़ के आन लपलपाई के, दौड़ के आन का भरे लगत फलानवा के लड़किया कोनो मार देन। आन भाई साहब फलानवा के लड़किया से पूछा भैया कौन मार तोके, तई सारे का खाली नाम भर बताओ बाकी हम संभाल ले। अब भाई साहब उनमें सारे के सबसे हमारा कुकुर साहब जो गांव सबसे छिनरा कुकुर हो, और वो सारे पूछे थे कौन मारे तो का, तो जो पिल्ला था वो अपनी भाषा में समझा रहा, कैसे समझा रहा, कैसे बता रहा है। कुत्ते समझ गए कौनो साल गाड़ी चढ़ाई के बा भाई, हम तो इंसान है लेकिन कुत्ते समझ गए बड़े भाषण चढ़ाई की क्या कौन। यहाँ से फोन लगान भाई साहब मुकेश अंबानी वाले मोबाइल से 5-6 कुकुर आगे